بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين ونستعين وصلى الله على محمد وعلى اله الطيبين الطاهرين ولعنة الدارين على أعدائهم أجمعين. المسألة الثانية إنما أخذ رسول الدين واجبة عقلا وسمعا. قال أجمع العلماء كافة على وجوب معرفة الله تعالى وصفاته الثبوتية السلبية وما يصح عليه وما يمتنع عنه والنبوة والإمامة والمعادة. قال ہم نے جو خلاصۃ الباس یہ شکل کا کہ اس کی وجہ تسمیہ عرض کی تھی کہ باب ہادی اشر کو باب ہادی اشر کیوں کہتے ہیں. دوسری بات یہ تھی کہ کلمہ وجوب سے کیا مراد ہے, لغت میں استعلام. پھر واجب کی قسمیں تھیں, واجب عینی اور واجب کفائی. اور عرض کیا تھا کہ یہ معرفت اصول دین کی یہ قسم اول سے ہے, یعنی واجب عینی ہے, ہر ہر مکلف بار واجب. پھر مکلف سے مراد کیا تھی, اصول سے مراد کیا تھی, اور دین کا لغوی اور اصطلاحی معنی کیا ہے, اور اصول دین کو اصول دین کیوں کہتے ہیں. آج جو مسئلہ ثانیہ میں ذکر کر رہے ہیں تو یہ ہے کہ اصول دین کے معرفت کے واجب ہونے پر دلیل کیا ہے. پہلی دلیل جو مصنف نے ذکر کی ہے وہ اجماع ہے. اجماع سے مراد اجماع العلماء, تمام علماء کا اتفاق ہے, چاہے وہ اہل سنت کے علماء ہوں, کسی مسلک سے بھی تعلق رکھتے ہوں, جتنے مسلمانوں کے علماء ہیں ان کا اتفاق ہے کہ یہ اصول دین کی معرفت واجب ہے. اصول دین یعنی خدا کی ذات کی معرفت, اس کی صفات ثبوتیہ اور سلبیہ کی بات کرتے ہیں, اور جو اللہ پر صحیح ہے جائز ہے اور جو اللہ پر ممکن ہے اس کی بات کرتے ہیں, نبوت امامت اور معاد اور قیامت کی بات کرتے ہیں. یہ تمام علماء کا اتفاق ہے کہ یہ بات پر واجب ہے. اب ہمارے نزدیک یہ اجماع حجت ہے, سارے نیچے تشریح فرما رہے ہیں, اس لیے حجت ہے کہ اگر تمام کے تمام علماء متفق ہو جائیں تو یقیناً یہ اتفاق کشف کرتا ہے قول معصوم کو اور رضایت معصوم کو. بس معصوم بھی اس کا مطلب یہ ہے کہ اس اجماع میں شامل. اور اہل سنت کے نزدیک یہ اجماع کیوں حجت ہے, کیونکہ ان کے نزدیک حدیث ہے پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی, لا تجتمع امتی علی خطا, میری امت خطا پر جمع نہیں ہو سکتی. اس اجماع کے علاوہ دو دلیلیں ذکر کر رہے ہیں کہ معرفت واجب ہے اصول دین کی, ایک دلیل عقلی اور ایک دلیل سفری ہے. دلیل عقلی کو بھی دو طرف سے ذکر کر رہے ہیں, ان دو قسمیں دلیل عقلی. پہلی قسم دلیل عقلی کی یہ ہے کہ جہاں پر بھی انسان کو خوف حاصل ہو ضرر کا نقصان کا اور اس خوف کو اٹھانا ممکن ہو, ختم کرنا ممکن ہو, تو عقل کہتی ہے کہ اس کو خوف کو ختم کیا جائے, واجب ہے اس ترس اور اس ڈر اور اس خوف کو ختم کرنا. اب یہاں پر اولاً یہ خوف کیا ہے, کہاں سے حاصل ہو رہا ہے, کس چیز کا خوف ہے, کس چیز کا ڈر ہے. پھر جس خوف اور ڈر کو ختم کرنا ممکن ہو اس کو ختم کرنا واجب ہے, یہ عقل حکم عقل ہے. یہاں پر پہلی بات کہ یہ خوف حاصل کہاں سے ہو رہا ہے, یہ اختلاف سے حاصل ہو, کیونکہ اگر ہم یہ کہتے ہیں کہ بعض کہتے ہیں یہ معرفت واجب ہے, بعض کہتے ہیں کہ معرفت واجب نہیں ہے, تو انسان کو خوف حاصل ہوگا اس بات کا تو ہو سکتا ہے معرفت واجب ہو, اور
और अगर हम ये बात खुदा से नहीं कर सकते हैं, हमारा दीनी और दुनियावी नुकसान हो, उखरवी नुकसान हो, कल क़यामत के दिन हम अगर जहन्नम में चले जाएं क्या हो जाएगा। और इसका दफ करना भी मुमकिन है, वो मुमकिन कैसे है, तहसील इल्म के साथ, किताब में लिखी है, उलमा ने उलमा के नज़रियात पढ़ें, कुरान पढ़ें, हदीस पढ़ें, अक्ल से काम लें, तरीबी जो कायम किए उलमा ने उसे इस्तेफादा करें, तो यकीनन ये मार्फत हासिल हो सकती है, और मार्फत के हासिल होने से ये खौफ दफ हो सकता है। बस खुलासा ये है कि इस इख्तलाफ की वजह से हमें खौफ हासिल होगा, और इस खौफ का दफ करना, ख़त्म करना मुमकिन है, और जिस खौफ का भी दफ करना, ख़त्म करना मुमकिन हो, उसका दफ करना वाजिब है। और ये खौफ नहीं ख़त्म हो सकता मगर मार्फत के साथ, बस मार्फत वाजिब है। ये पहली दलील दलील अकली थी। दूसरी दलील दलील अकली वजूब मार्फत पर वो ये है कि शुक्र मुनइम वाजिब है, और शुक्र मुनइम जो है वो नहीं हासिल हो सकता मगर मार्फत के साथ। अब ये क्यों, कैसे वाजिब क्यों है? वजूब की दलील ये है, क्योंकि फरमाते हैं कि अगर कोई मुनइम का शुक्र नहीं करता, उसके तर्क करने पर उसकी मजम्मत की जाती है। और हमने पहले वजूब का माना जिक्र किया कि वाजिब उसे कहते हैं कि जिसके तर्क करने पर बाद वजूहात की बुनियाद पर उसकी मजम्मत की जाए और आखिरत में उसको अदाब दिया जाए। बस वजूब की दलील यह है क्योंकि उकला के नजदीक इसके तर्क करने पर इसकी मजम्मत की जाती है। अब इसका क्या ताल्लुक है इमारफत के साथ? इंसान शुक्र मुनइम नेमत पर शुक्र अदा करे। फरमाते हैं ये शुक्र मौकूफ है मारिफत पर, पहले जिसका शुक्र अदा किया जा रहा है उसकी इंसान को मारिफत होगी, तो फिर मुनासिब शुक्र अदा किया जा सकेगा। अब क्योंकि ये शुक्र मौकूफ है मारिफत पर, शुक्र वाजिब है, और ये शुक्र जिस पर मौकूफ है बस वो भी वाजिब है और वो मारिफत है, बस फरमाते हैं मारिफत वाजिब। ये दलील अकली थी। इंशाल्लाह आगे दलील सभी को शुरू कर रहे हैं, वहां तक पहुंचेंगे फिर उस पर। मैं पहले जो है वो मरहूम फाजिल मिकदाद की इबादत को पढ़ रहा हूँ, उसके बाद अल्लामा हिंदी की इबादत को तर्जुमा करूँ। अकूल से अकूलो इत्तफका अहलुल हल वल अक्द من امه محمد صلى الله عليه واله وسلم على وجوب هذه المعارف اتفاق کیا اهل الحل والعقد من امه محمد صلى الله عليه واله وسلم نے یعنی جو بھی ہیں مسلمان امت محمد کے ساتھ تعلق رکھتے ہیں ان تمام نے اتفاق کیا ज़रूरी नहीं है कि वो आलिम हों, आलिम हों या गैर आलिम हों, सब मुसलमानों का इत्तेफाक है। जो भी पैगंबर का कलमा पढ़ते हैं उन पर इत्तेफाक है अला वजूब हाज़िहि के इन मारिफ़ की मार्फत व इजमाउ हुज्जतुन इत्तेफाकन, उनका इजमा जो है वो इत्तेफाकन सबके नज़दीक हुज्जत। अम्मा इंदना इमामिया के नज़दीक क्यों उच्चत है? इंदना सुराज इमामिया है, शिया है। पहले दखूल अल मासूम अलैहिस्सलाम की, मासूम अलैहिस्सलाम दाखिल है उसी बात। वह अम्मा इंदल गैर जो शिया नहीं है, शियों के अलावा हैं बाकी मुकद्दस फिक्र हैं, फले कौल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैगम्बर खुदा के फरमान की वजह से ये इजमा उच्चत है। पैगम्बर खुदा के नज़दीक, पैगम्बर खुदा की हदीस उनके नज़दीक ला तजतम उम्मत अला खता, कि मेरी उम्मत गलती पर इकट्ठी नहीं हो सकती। वद्दलील अला वजूब अलमारिफत सनदन लिल इजमा अला वजह, और इस मार्फत के वाजिब होने पर दलील इजमा के अलावा दो वजह पर है। इजमा भी है इस इजमा के अलावा। ये इजमा अलबत्ता इंशाल्लाह जो इल्म उल उसूल पढ़ते हैं उनको पता है इजमा की दो किस्में, एक इजमा मुअस्सल है एक मनकूल है, और मुअस्सल में भी एक इजमा होता है इजमा मदरकी उसको कहते हैं। इजमा मदरकी यह है कि
हकीकत में उस इजमा की वजह कोई और मदरक है जिसकी वजह से सारे के सारे उलमा या उम्मत इकट्ठी है। इसकी यही मिसाल दे दूँ, ये जो हम जो कहते हैं इजमा फतवा जब है, ये पहले वजूद दलील अकली से साबित है, दलील शरई से साबित है, इन अदिल्ला की वजह से तमाम उम्मत का इत्तेफाक। इसकी और मिसाल दूँ, नमाज वाजिब है, अब नमाज के वजूद पर तमाम मुसलमानों का इत्तेफाक है, तमाम उम्मत मोहम्मद का इत्तेफाक है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब इस इत्तेफाक की वजह क्या है? आयत कुरान ही है, वजूद कुरान से साबित है। अब इस इत्तेफाक की वजह वो आयात हैं और वो रवायात हैं, वो अदिल्ला हैं जो कुरान और हदीस में जिक्र हो चुकी हैं। बस ये इमाम मदरकी है, ये इनका इकट्ठा होना उस मदरक की वजह से है। यहाँ पर भी हो सकता है ये इजमा इजमाए मदरकी हो, वह दलील वाला वजूब इजमात पर सनद इजमा अला वजह है। दो वजहों पर इजमा के अलावा अकलियन समयन, अकली और समय, अम्मा दलील अकली फल वजह है, दलील अकली दो वजहों पर है। अल वजह अव्वल अन्नहा दाफियतुन लिलखौफ अल हासिल लिलइंसान लिख्तिलाफ, इन्ना आकिमी लौट रही है, आकिमी लौट रही है उस मार्फत की तरफ कि ये मार्फत दाफियतुन खत्म करने वाली है, उस खौफ को दफ करने वाली है, उस खौफ को जो हासिल होता है इंसान को इख्तिलाफ से। बस बाद अगर कहते हैं मार्फत वाजिब, बाद कहते हैं मार्फत वाजिब नहीं, इंसान को खौफ हासिल होता है। अब ये जो बाद कहते हैं मार्फत वाजिब है, बात कहते हैं मार्फत वाजिब नहीं, इससे मुराद उम्मत मोहम्मद के लोग नहीं हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इससे मुराद तमाम इंसान है। कुछ इंसान कहते हैं कि ये मार्फत वाजिब है, अल्लाह की मार्फत, नबूवत की मार्फत, माद की मार्फत, इमामत की मार्फत, क़यामत की मार्फत। कुछ लोग कहते हैं ना ये ऐसे ही है, कुछ भी नहीं है, अल्लाह ही नहीं है, मार्फत भी वाजिब नहीं है। बस इंसान को खौफ हासिल होता है, हो सकता है कि मार्फत वाजिब हो, वदफुल खौफ वाजिब, और इस खौफ और इस डर को ख़त्म करना वाजिब है। क्यों? लेनो अलम नुकसानी, ये अलम नुकसानी है, मुमकिन है इस्तदा करना, खौफ अलम नफसानी है और मुमकिन है इस्तदा करना। भैया मूल अक्ल हो, बस अक्ल हुक्म करती है बेवजूद दफ़, इसको दफ़ करना वाजिब है, भैया जब दफ़ हो बस वाजिब है इसको दफ़ करना। बस पहली दलील दलील अकली ये हुई कि ये मार्फत हकीकत में उस खौफ को ख़त्म करती है, और जो जिस खौफ का ख़त्म करना मुमकिन हो उस पर तब ख़त्म करना वाजिब है, और ये खौफ का ख़त्म होना मौकूफ है मार्फत पर, बस इस मार्फत का हासिल करना वाजिब। अल वजह उसमी इन शुक्र अल मुनइम वाजिब, मुनइम का नेमत देने वाले का शुक्र अदा करना वाजिब है। वला यतिमु इल्ला बिल मार्फत, कहता लोग मार्फत के साथ कि मार्फत वाजिब है, कहते हैं ये शुक्र मुकम्मल नहीं होता मगर मार्फत के साथ। इम्मा अन्नहु वाजिबुन, अब ये जो हमने कहा है वाजिब है, क्यों? फल इस्तेकाक दम में दल उकला बितर के, मुजम्मत का मुस्तहिक है उकला के नजदीक बितर के ही जो इस शुक्र को तर्क करता है। बस क्योंकि शुक्र के तर्क करने पर उकला मुजम्मत करते हैं, और हर वो फे जिसके तर्क करने पर उकला मजम्मत करें वो वाजिब है। ये पहले भी गुजर चुके हैं खुद वाजिब की तारीफ में। वह अमनुल्ला यतिमु इल्ला बिल मार्फत, दूसरा जुमला जो हमने कहा कि ये मुकम्मल नहीं होता मगर मार्फत के साथ, उसकी वजह ये फले न शुक्रा इन्नमा यकूनु बिमा युनासिबु हालल मशकूर, शुक्र हकीकत में हकीकी शुक्र होते ही वो है जो मशकूर की हालत के साथ मुनासबत रखता हो, मशकूर की हालत के साथ मशबूकुर में मार्फत है। बस इससे पहले मार्फत होनी चाहिए, उसके बाद शुक्र होना चाहिए। वही दादा मुझे तुम शुक्र है, अगर बगैर मार्फत के शुक्र है तो शुक्र नहीं है। कल बारी तआला मुनइम, बस खुदा मुनइम नेमत देने वाले फैजब शुक्र हो, उस नेमत देने वाले का शुक्र वाजिब है, और ये शुक्र मौकूफ है क्योंकि मार्फत पर, बस मार्फत भी वाजिब फैजब मार्फत। अब लम्मा कान तकलीफ वाजिबन फिल हिकमत कमा सियाती वाजिब मार्फत मुबल्लगे, इंशाल्लाह हम साबित करेंगे कि खुदा की हिकमत में खुद बंदे को तकलीफ देना उस खुदा पर वाजिब है, वो बंदे को तकलीफ देना।
अब ये क्यों हुकूमत में वाजिब है, हुकूमत किसे कहते हैं, ये वजूद कहाँ से आया है, ये वाजिब उसने अपनी दाद के लिए खुद किया है, ये बंदों ने किया है, ये बहस है मुफसल, इंशाल्लाह आ जाएगी। लेकिन जब ये तकलीफ वाजिब है तो लाम अल्लाह फरमाते हैं उसके मुबल्ले की मार्फत वाजिब है, तो तकलीफ का मुबल्ले है, तकलीफ पहुँचाने वाला है, और वो कौन है, वो नबी है, या फरमाते हैं नबी का मुहाफिज इमाम अलैहिस्सलाम है। आप सोचो करें जब तकलीफ वाजिब है तो इस तकलीफ का लाजमा सदा और जदा है, जिसको हम मार कहते हैं। बस जब तकलीफ वाजिब है तो इस तकलीफ का लाजमा जदा और सदा है, बस उस जदा और सदा की यानी आज की यानी क़यामत के दिन की मार्फत भी वाजिब है। वलम्मा काना तकलीफ वाजिब फिल हिकमत तमसयाती, जब तकलीफ वाजिब है उसकी हिकमत में इंशाल्लाह आ जाएगा, वजब मारफत मुबल्लिगे, उसके मुबल्लिग की मारफत वाजिब है, वह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और वह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है वह हाफिज़ु, और उस नबी का मुहाफिज हिफाजत करने वाला वह इमाम अलैहिस्सलाम, वो मारफतुल मआद वाजिब, मआद की मारफत वाजिब है, क्यों, लिस्तदाम तकलीफ वजूबल जज़ा, तकलीफ मुस्तद में कि जदा वाजिब हो, सदा वाजिब हो, जो तकलीफ पर अमल करता है उसको अल्लाह जदा दे, जो तकलीफ पर अमल नहीं करता है अल्लाह उसको सदा दे, और ये सदा और जदा का सिलसिला क़्यामत के दिन होगा, बस क़्यामत की मार्फत भी वाजिब है। अब ये ऊपर जो है वो इबारत है मरहूम मुसन्नफ की, अल्लामा अली मरहूम की, वो दो लेने हैं, वो भी तर्जुमा कर देता हूँ। काल अजमाल उलमा का फतन अला वजूब मारफत अल्लाह, तमाम उलमा का इत्तेफाक है अल्लाह की मारफत के वाजिब होने पर, वसिफात सबूतिया, और उसकी सिफात सबूतिया की मारफत भी वाजिब है, वसलबिया और सिफात सलबिया की मारफत भी वाजिब है, वमा यसे वाले, और जो अल्लाह पर से, अब ये सिफात सबूतिया के हैं सिफात सलबिया के हैं, तो सीधी बात आ रही है। कल भी हमारे एक अजीज ने एक सवाल किया व्हाट्सएप पे, तो वाल इकरार बिमाजा बिन नबी, ये जो आपने कहा है इसकी थोड़ी सी डिटेल बात करें कि ये पैगंबर जो लेकर आए हैं उसका इकरार करना, ये इकरार सुमरा तो सीधी है, ये जमाली है। तो अर्ज़ करता चलूँ कि यहाँ पर इस बात को खोलना मकसद नहीं है, क्योंकि यहाँ पर मरबूत नहीं है, यहाँ पर इजमालन ये जिक्र करना वाजिब है कि इल्मे उसूल जो है वो बास करेगा किसके बारे में, खुदा की वादियत के बारे में, खुदा की सिफात के बारे में, अदल खुदा के बारे में, अम्बिया अलैहिस्सलाम के नबूवत के बारे में, और जो नबी लेकर आए हैं उसके बारे में और उसके इकरार के बारे में, अम्बियाम के इमामों के बारे में। तो ये हकीकत में बास आगे तफसीली बाब नबूवत में आ रही है, वहाँ पर इसको खोलेंगे। ये जो अकीदा रखना और इकरार करना भी मजा अभी नबी जो नबी लेकर आए हैं, कुरान नबी लेकर आए हैं, और जो आदेश नबी लेकर आए हैं उन पर उनका इकरार करना, उन पर अकीदा रखना, उनकी मार्फत हासिल करना वाजिब है। तो ये इंशाल्लाह वहाँ पर तफसील के साथ वास आएगी बाब नबी वहाँ दिक्कत है। ये भी जो है वह सिफात सबूतिया और सलबिया, इसका जिक्र भी इंशाल्लाह आइंदा बात में आ रहा है। सिफात सिफात सबूतिया से मुराद क्या है, सिफात सलबिया से मुराद क्या है, वमाया से वाले, और जो जो चीज़ अल्लाह पर सही है, वमाया खान कुछ चीज़ें हैं जो उसकी नस्बत मुमतने हैं, कभी मुमतने है उसकी नस्बत, महाल है उसकी नस्बत कि वो फेल कभी का फायल वाक्य हो जाए, फेल कभी को अंजाम दे, ये कभी उस पर मुमतने। बन नबूवते, इसको बन नबूवते पढ़, क्यों, इसका अत्फ है अल्लाह पर, वो पीछे इबारत है अजमाल उलमा का फतन अला वजूब मारफतिल्लाह, अजमाल उलमा का फतन अला वजूब मारफत नबुव्वा, नबुव्वत की मार्फत वाजिब है, इमामत की मार्फत वाजिब है, वल माद और माद की मार्फत भी वाजिब है। इंशाल्लाह कल जाए ये दलील अकली की खुलासा बात यह है, एक इजमा है इन चीज़ों की मार्फत वाजिब है, और दूसरा दलील अकली, दलील अकली को दो तरफ से जिक्र किया, पहले ये है कि ये मार्फत जो है वो खौफ को दफ करने वाली है, ख़त्म करती है, और हर वो खौफ जिसका दफ करना मुमकिन हो उसका दफ करना वाजिब है।
दूसरी दलील अकली थी शुक्र मुन एम वाजिब है, और ये शुक्र मुन एम मुकम्मल नहीं होता, तमाम नहीं होता मगर वाकत के साथ, और अल्लाह ताला मुनइम है बस उसका शुक्र वाजिब है, बस उसकी मार्फत भी वाजिब है। आगे के बगैर है तकलीफ वाजिब है उसकी हिकमत में कि वो बंदों को तकलीफ दे, और ये इंशाल्लाह बाब तकलीफ में वादे करेंगे कि तकलीफ वाजिब क्यों है, उसकी हिकमत में हिकमत से मुराद क्या है, कायदे लुत्फ की बात आएगी। तो जब हिकमत में तकलीफ वाजिब है तो लामाला उस तकलीफ का जो मुबल्लिग है वो अहकाम का जो मुबल्लिग है, ये तकलीफ से मुराद अहकाम है, वाजिब हराम मकरूह मुस्तहब अल्लाह ज़रूरी है उस पर कि वो कुछ चीज़ों को वाजिब करार दे, कुछ चीज़ों को हराम करार दे, कुछ मकरूह करार दे, तो फिर उसके मुबल्लिग की मार्फत भी वाजिब है, और वो मुबल्लिग नबी है या उनका जो मुहाफ़िज़ है इमाम अलैहिस्सलाम। अब जब तकलीफ वाजिब है तो मार्फत माद भी वाजिब है, क्योंकि ये तकलीफ मुसलम है जदा और सदा को, और जदा और सदा का ताल्लुक उस माद और क़ियामत के साथ, तो वो भी वाजिब है। आगे दलील समी को शुरू कर रहे हैं, है तो इसी के साथ इसका ताल्लुक, लेकिन इंशाल्लाह इसको कल करेंगे, मसला सालिसा है, मसला सालिसा को भी साथ कल छेड़ेंगे। सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद व आलि तय्यिबीन अत्ताहिरीन। एक दो सवाल हैं बस, ये उलमा जो हैं जो हज़रात सुन रहे हैं नुमा अव्वल वाले, उनसे जो सवाल है ये सवालों का जवाब देंगे ताकि हमें पता चले कि आप क्लास अटेंड कर रहे हैं। पहला सवाल ये है कि मार्फत के वाजिब पर आप दलील अकली जिक्र करें, दोनों दलील अकली को जिक्र करें खुलासा, व्हाट्सएप के जरिए फ़कत एक दो मिनट का क्लिप भेज दें, तो उसके बाद जो है ये इजमा से क्या मुराद है, पर ये इजमा क्यों उचित है। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद।